exam, nobody is there to tell you that this answer is this. You have to verify it, put in the determinant again, the answer that you obtained. And now try the same problem again and again by using different ways to find the answer. It will give you the fastest way to solve the problem. You will have your own way to solve the problem by fastest way. Not necessary to follow the other's way. Use your own way of solving any one of the values or finding any one of the values. Whenever there is a determinant, keep in mind, you have to use only the properties. Sometimes you can solve it by without using properties. Direct expansion. But expansion will take much more time and there is a vast calculation. So to avoid these things, you have to use the properties. So many problems you solved and you are the solution of so many problems. The special type of determinants were completed. In the special type of determinants, keep in mind that sometimes the RHS will contain some things and on depending on these things, you have to go forward. But in other determinants, if they are not a special type, they are not known to us, use the properties. Actually, properties are used anywhere where you require. And also refer the previous year question papers of CBSE and NCERT. We will send you the PDF and solve them. Don't solve any other question. Yes, voice is low. Now see here, what about my voice? Ab dekho. Yes. The voice is okay, sir, here. Slow hai. Abhi? Okay, sir. Oh, chalta rehta hu. Problem adjustment. See here. So whenever the determinant is there, keep in mind you have to use all those things that were explained before. Now there are different type of questions you can solve. I think all types of determinants were missed. All basic types were considered. But it is not the end or it is not the completion of determinant. Whenever you have the problem, you can also find the values of. Here I have the value. Hello. Hello. Okay. Here in all type of determinants, keep in mind when you solve any determinant. Awaaz aa rahi hai? Hello? Yes, sir. Okay. Awaaz jo thoda sa beech mein ja raha hai. Now see here. I have one of the problem in my mind. If you आवाज आ रही है हेलो अब ओके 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 चलो चलो
We have the determinant previous discussion A cube in the first row, then 2 in the second column and A is there. B cube, then 2 and B. C cube, 2 and C. Now, if it is asked to find the value of such a determinants, see that A cube 2 and A, B cube 2 and B, C cube 2 and C. Then what will be our method? Think over it. What are its first push some factors? You can find its some factors. We can find some of its factors. Try to find what are its factors. Yesterday some discussion. The previous day's discussion. Previous discussion. Okay. So what are the factors? Means the factorization method you have to use. Think over it and tell me the three factors first. Think over it as your own. And write down it is a, see here, let me tell you that it's a degree is 4. The factors will have degree 3. You have to adjust 1 degree term. So what must be the term? Ye to hoga na. C2 is C3, C2. ABC equal hai na? ABC equal kar diya to A equals to B kya to? 0 aega. B equals to C kya to? Bhi 0 aega. Aur C equals to A kya to? Determinant row, do row equal ho jayenge, value 0 aega. अगर ए और बी इक्वल किए तो दो रो इक्वल हो जाएंगे, बी और सी इक्वल किए तो दो रो इक्वल हो जाएंगे, सी और ए इक्वल किया तो दो रो इक्वल हो गए. इसका मतलब ए माइनस बी, बी माइनस सी, सी माइनस ए, उसके फैक्टर्स हो गए. आगे आपको सोचना है क्या होगा. फिर ए बी सी के कोई भी थ्री वैल्यू आपको पुट करना है और डिटर्मिनेंट के वैल्यू फाइंड करना है. नहीं नहीं डिविजन का एक डिविजन तो चलेगा, बट डिविजन से क्या मिलेगा फिर से, ये तो है ना. हम आपको थोड़ा सा अलग बता रहे हैं कि यस ओके चलता है, चलेगा चलेगा, कोई बात नहीं. हम बोल रहे हैं कि ए इक्वल टू बी किया तो वैल्यू 0 आएगी, दो रो इक्वल हो जाएंगे. देखो एनीबडी इज न्यू, आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा. नेक्स्ट चैप्टर में आप क्लियर हो जाओगे, नॉट इन दिस चैप्टर, अभी लास्ट में. कोई बात नहीं, बट थोड़ा थोड़ा ग्रास करो. बाकी लोग ए माइनस बी, बी माइनस सी, सी माइनस ए, हमारे फैक्टर हो गए. तीन फैक्टर तो हमारे पास है. टू फाइंड अदर फैक्टर्स कंसीडर ए इज 0, बी इज 1 एंड सी इज माइनस 1, करो क्या होता है. ए माइनस बी, बी माइनस सी, सी माइनस ए इनटू समथिंग मिलेगा आपको दोनों साइड में. ए माइनस बी, बी माइनस सी, सी माइनस ए इनटू समथिंग इन द आरएचएस. ए प्लस बी प्लस सी वाला टर्म भी मिल सकता है. नहीं तो हमारे मेथड से जाइए जो हम रो वाइज कॉलम वाइज करते हो, वॉट एवर इट मे बी. अ डिफरेंट क्वेश्चन. इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ. सामने जो उसका आंसर है, ये एक स्पेशल टाइप के डिटरमिनेंट है. इसमें 2 आया, बाकी डिटरमिनेंट में 1 आता था, है ना. अगर 1 आया तो 1 आता तो आप क्या करते थे. 1 आने के बाद उसका आंसर क्या रहता था, सिर्फ उसको 2 आने के बाद जो आंसर है वो लिखना है. बहुत बार हुआ है ये प्रॉब्लम. इफ यू रिमेम्बर, अगर आप सुन सकते हो तो. Consider the determinant. Consider new determinant. The basic determinant that you know. आपको एक पुराना एक डिटर्मिनेंट कंसिडर कर, इसमें 2 के जगह 1 था, याद है आपको. सो इट विल बी 2 इन टू.
ए क्यूब, बी क्यूब, सी क्यूब, वन वन वन, ए बी सी। अब आप किसको लेके जाना है आपको, इसका वैल्यू आपका क्या था उसके अनुसार जाना है आपको। अकॉर्डिंग टू दिस यू विल गो। यस, आप ऐसे गए थे ए क्यूब माइनस बी क्यूब माइनस सी क्यूब माइनस ए क्यूब, ऐसा कुछ करके गए थे। एनीवे यू कैन सॉल्व इट। तो इसका जो आंसर है वो आपने सॉल्व किया था, ए टू वाई सच। अब ये टू सेकंड कॉलम से कॉमन लिया था। देखिए कॉमन कैन बी टेकन फ्रॉम एनी कॉलम और एनी रो ओनली, ये सेकंड कॉलम से। और इसका जो आंसर है वो आपको याद करके रखना है। इसका आंसर था ए माइनस बी, बी माइनस सी, सी माइनस ए इंटू ए प्लस बी प्लस सी। हम स्पेशल टाइप का डिटर्मिनेंट का डायरेक्ट एप्लीकेशन कर रहे हैं अभी। एक वन ए ए क्यूब, वन बी बी क्यूब, वन सी सी क्यूब, ऐसा हमारा एक टर्म्स था। सो सिमिलर टू दिस, तो ए माइनस बी, बी माइनस सी, सी माइनस ए इंटू ए प्लस बी प्लस, अगर आपको याद होगा तो। कभी भी हम जो फिर से मैं बोलता हूँ यही प्रॉब्लम को बार बार करना है, तो आपको एक प्रॉब्लम का दूसरे प्रॉब्लम के साथ रिलेशन रहेगा, वो रिलेशन से आप कुछ भी कर सकते हो। सिंपल है ना, ये दो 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 वन को जीरो करो, आपको आपका आंसर मिल जाता है। देखिए बताया था अभी एक स्टूडेंट ने, ये टू कॉमन लिया ना, तो हमारे पास ये डिटर्मिनेंट, तो दो जगह जीरो करो, ये दो वन कौन से भी दो वन जीरो, हम पहले दो वन को जीरो करते हैं आर थ्री से। सो हम लिखेंगे आर वन की जगह आर वन माइनस आर थ्री और आर टू की जगह आर टू माइनस आर थ्री। चलो हम पूरा कैलकुलेशन बता देते, कल का मेथड नहीं। ए क्यूब माइनस बी क्यूब जीरो, ए माइनस आर वन माइनस आर थ्री। एक काम करेंगे आर वन माइनस आर थ्री, ओके, ए क्यूब माइनस सी क्यूब, ए माइनस सी, बी क्यूब माइनस सी क्यूब जीरो, बी माइनस सी, सी क्यूब वन और सी। देख लो अभी पहले कॉलम से रो से ए माइनस सी कॉमन आएगा, दूसरे से बी माइनस सी कॉमन आएगा। इंपॉर्टेंट थिंग क्लियर दिख रहा का, देख लो ए माइनस सी कॉमन आएगा, इधर बी माइनस सी कॉमन आएगा। सो यू विल हैव टू इनटू ए माइनस सी, तो ये हो जाएगा ए क्यूब माइनस बी क्यूब का फॉर्मूला हम आपको बता दें, एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब, क्यूब का फॉर्मूला वो होता है x माइनस वाई इंटू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर। तो ये x माइनस वाई मतलब a माइनस सी और b माइनस सी कॉमन आएंगे, और ये फॉर्मूला उधर उनके लिए यूज करेंगे। यू मस्ट नो द फॉर्मूला, सी हियर अगेन द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम को फिर से देखिए, जो नए थे उनके लिए हमें ये नहीं, तो हम डायरेक्ट बता दिया कि हमारे पास जो था ए क्यूब था, बी क्यूब था, सी क्यूब था, टू टू टू, ए बी सी, ऐसे टर्म्स थे। हमने क्या किया था, टू को कॉमन लिया था, ये टू कॉमन लेने के बाद इधर वन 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 रहता है, फिर ये दो वन को जीरो करना है, कौन से दो वन को, तो हम तीसरा कॉलम यूज करेंगे दूसरे से और पहले से माइनस करेंगे, तो ये हो जाता है वन माइनस वन जीरो, ए माइनस सी हुआ और ए क्यूब माइनस सी क्यूब, ये बी क्यूब माइनस सी क्यूब हो जाएगा और ये सी क्यूब और ये जीरो और ये बी माइनस सी होता है। अब देखो ए क्यूब माइनस सी क्यूब के फैक्टर होते हैं ए माइनस सी इन वन ब्रैकेट ए स्क्वायर प्लस सी ए प्लस सी स्क्वायर, ये होता है फैक्टर्स। यू मस्ट नो द फैक्टर्स ए क्यूब माइनस सी क्यूब। सिमिलरली बी क्यूब माइनस सी क्यूब के फैक्टर होते हैं बी माइनस सी, बी स्क्वायर प्लस बी सी प्लस सी स्क्वायर, एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब का फॉर्मूला यूज किया। तो जब हम इससे ए माइनस सी कॉमन ले लेंगे तो आपके पास ट्वाइस ए माइनस सी इंटू बी माइनस, फर्स्ट रो से ए माइनस सी कॉमन तो इधर होगा ए स्क्वायर प्लस सी ए प्लस सी स्क्वायर जीरो और वन, इधर बी माइनस सी तो बी स्क्वायर प्लस बी सी प्लस सी स्क्वायर और जीरो और वन, और इधर सी क्यूब वन और जी सी। अभी आपको एक्सपेंशन लेना है अकॉर्डिंग टू योर वे, कौन से भी रो से आप एक्सपेंशन लीजिए, एनी वे और एनी कॉलम। अब और एक सब्ट्रैक्शन कर सकते हो आप, फर्स्ट रो माइनस सेकंड रो या सेकंड रो माइनस फर्स्ट रो, आपको कुछ मिल सकता है, यू कैन गेट एनीथिंग, कुछ तो नई चीज आपको मिलेगी। सीए कहाँ लिया है, सीए हेलो
Where did I took CA? CA नहीं, अरे ये तो हमने बताया ना आपको, A माइनस सी है ना, A क्यूब माइनस सी क्यूब, बराबर है। तो अभी हम आपको बता रहे हैं, करो बोला R1 प्लस R1 माइनस R2, आपका टर्म क्या आता है मुझे बताइए, टेल मी दैट व्हाट विल बी द टर्म R1 माइनस R2, आपका वो टर्म क्या आएगा, व्हाट विल बी योर टर्म, यस बहुत इंपॉर्टेंट डिटरमिनेंट है वो, उसमें क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बी सी स्क्वायर कैंसिल हो जाएंगे, ए माइनस बी का टर्म उससे मिलेगा, जीरो माइनस जीरो और वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, देखो कितने टर्म्स रहते हैं, बहुत सारे कम टर्म्स रहेंगे, कभी भी ना ये वो ओरली नहीं चलता, इसको सॉल्व करना पड़ता है, एक टर्म को करो सॉल्व, ओके ट्राई टू सॉल्व एट योर ओन, तुरंत मुझे अभी दूसरा क्वेश्चन देना है, here in this problem what conditions you are using, बहुत fast होना चाहिए, देखो इसलिए हमने बोला था आपको ये जो original value है उसको याद रखना है, once a s cube, one b b cube, one c c cube का value a minus b b minus c c minus a plus b plus c, तो ये जो terms आए थे आपके उसका आगे जब calculation करेंगे तो a minus b common आएगा और आगे आपको जाना है बस, और एक प्रॉब्लम हम आपके सामने देते हैं और आपको कुछ वैल्यूज के बारे में सोचना है, अगेन आई हैव वन क्वेश्चन इन माय आवर लिस्ट ऑफ क्वेश्चन, कुछ स्टूडेंट एक दो भी नए आए तो प्रॉब्लम आ जाता है, बहुत प्रॉब्लम आता है, सॉल्व सॉल्यूशन अगर दिया तो समझ में नहीं आता, अब हमारे पास एक बहुत पुराना प्रॉब्लम है, इधर है वन, इधर भी वन है, वन है, जब दो तीन जगह वन आएगा तो बहुत सिंपल होता है क्वेश्चन, व्हेन देयर इज वन इन टू और थ्री थिंग्स, देखो वन वन वन, दो या तीन रो के जगह अगर वन आया आप क्या कर सकते हो, when there is a one, okay, फिर से explain करूँ, ठीक है, मिलेगा कोई बात, चलो ये problem से शुरुआत करो, a cube था, b cube था, c cube था, two two two, और a b c, तो पहली property two common लिया था, तो two common लिया, two common लेने के बाद दो property दूर करता हूँ, ए क्यूब माइनस सी क्यूब, तो ए क्यूब माइनस सी क्यूब, तो वन ये वन था ना, देखो टू कॉमन लिया तो इधर वन रहेगा, ए टू वन माइनस वन जीरो ए माइनस सी, आगे का काम आपको करना था यार, ये बी क्यूब माइनस सी क्यूब, ओके वन माइनस वन जीरो बी माइनस सी, सी क्यूब वन सी, चलो अब आपको ये देखना है यहाँ से क्या कॉमन आता है, ए माइनस सी कॉमन आता है, इधर बी माइनस सी कॉमन आता है, इधर से कुछ भी नहीं, वो कॉमन आप लेने वाले हो, यू विल टेक द कॉमन फ्रॉम दिस, आपको एक कॉमन लेने वहां से, सिंपल है, नहीं तो आपको मैं बता देता हूं आपके लिए सिंपल थिंग है, क्या करना है आपको, डायरेक्ट कैलकुलेशन करना है डायरेक्ट, चलो आप लोगों को ये नहीं आता, दो जगह जीरो हो गए ना, तो ये कॉलम से हम कैलकुलेशन करेंगे,
उसका साइन कन्वेंशन क्या है, चलो थोड़ा और सिंपल बनाते, बट उसके लिए थोड़ी डेयरिंग करनी पड़ती है कैलकुलेशन में। तो ये सिंपल कैलकुलेशन क्या होगा, ये इसका रो जाएगा और इसका कॉलम भी जाएगा, ये जो हमने लिया ना ऐसा, तो ये वन इंटू इसका साइन कन्वेंशन प्लस माइनस प्लस, तो प्लस रहेगा, टू इंटू वन वन हुआ, तो ब्रैकेट में क्या रहेगा, ये छोड़ दो ऐसा प्रोडक्ट ए माइनस सी क्यूब, ए क्यूब माइनस सी क्यूब, बट इसके फैक्टर्स लेना है बाद में आपको। यू विल राइट टू इंटू वन इंटू ए वन माइनस प्लस माइनस, सेकंड कॉलम में माइनस प्लस माइनस वन इंटू, इसका रो छोड़ दो उसका कॉलम छोड़ दो, ये दोनों का प्रोडक्ट ए क्यूब माइनस सी क्यूब इंटू बी माइनस सी माइनस, और इसमें कॉमन लेने हैं हमको, ये बहुत सही वे, डिफरेंट वे बट सही वे, सुन लो पहले दूस। अभी ए माइनस सी इंटू बी क्यूब माइनस सी क्यूब इंटू ए माइनस सी, अगर आप गौर करोगे उसमें आपको कुछ कॉमन दिखेगा, आपको यू कैन सी सम कॉमन, देखो इसमें ए माइनस सी कॉमन आएगा और बी माइनस सी कॉमन आएगा, इसमें ए माइनस सी और बी माइनस सी कॉमन आएगा, और जहां ए क्यूब माइनस बी क्यूब एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब वो फॉर्मूला आप यूज करेंगे, तो ये हो जाएगा टू टाइम्स ए माइनस सी इंटू बी माइनस सी, ध्यान दो इंटू ब्रैकेट वन को कुछ काम नहीं है। अब ये ए बी माइनस सी बाहर आया और ए माइनस सी बाहर आया, यहाँ से भी बी माइनस सी आया है, यहाँ से भी ए माइनस सी आया, यहाँ क्या रहता है, तो ए क्यूब माइनस सी क्यूब के फैक्टर होते ए माइनस सी इंटू ए स्क्वायर प्लस सी ए प्लस सी स्क्वायर, ये ऐसा रहता है, अब लोगों ने जो पूछा था वो। ओके अभी भी याद रखो, वेन यू हैव एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब इट एज अ फैक्टर एक्स माइनस वाई इंटू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर, ये फैक्टर है फैक्टराइजेशन। वैसे ए क्यूब माइनस सी क्यूब के ए माइनस सी इंटू ए स्क्वायर प्लस सी ए प्लस सी स्क्वायर, इसको लिखेंगे हम ए स्क्वायर प्लस सी ए प्लस सी स्क्वायर माइनस, ये तो बाहर गया। सिमिलरली बी माइनस सी का भी बी क्यूब माइनस सी क्यूब विल बी व्हाट माइनस, नीचे क्या हो गया ब्रैकेट में बी स्क्वायर प्लस बी सी प्लस सी स्क्वायर, देखो ये दोनों का सब्ट्रैक्शन करो क्या मिलता है हमें, व्हाट विल यू गेट फ्रॉम द सब्ट्रैक्शन ऑफ दिस टू, ये स्टेप को हम आगे लेके जाएंगे। व्हेन विल यू टेक दिस स्टेप नेक्स्ट, कॉमन वगैरह का सवाल ही नहीं, थर्ड रो में जाए ना नहीं, अभी थोड़ा अलग चेंज हुआ, प्रॉब्लम बदल गया, अभी हम इधर आ गए, वो जो प्रॉब्लम सॉल्व किया था हमने पिछले उसको आपने देखा नहीं, इस ये समझ में आता, उससे सिर्फ वीडियो देख के कुछ भी नहीं होता है। ए माइनस सी बी माइनस सी इंटू ब्रैकेट में आएगा ए स्क्वायर प्लस सी ए प्लस सी स्क्वायर माइनस, सब्ट्रैक्शन करना है b स्क्वायर माइनस बी सी माइनस सी स्क्वायर, कुछ टर्म चले जाएंगे, कुछ टर्म बिल्कुल चले गए, सी स्क्वायर कैंसल हो गए तीन तीन टर्म में से, अब हमारे पास रहेगा ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर सी ए माइनस बी सी, सिंपल थिंग है, एडजस्टमेंट करना होता है, तो वी विल राइट इट टू टाइम्स ए माइनस सी बी माइनस सी इंटू, इसको हम एडजस्ट करेंगे ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर पहले लिखेंगे, इससे ए माइनस बी मिलेगा और सी ए माइनस बी सी लिखेंगे, दोनों में सी कॉमन है तो उससे भी ए माइनस बी मिलेगा, देखो वहां से भी आपको ए माइनस बी मिलेगा, हाउ विल यू गेट दिस ए माइनस बी, देखो ये ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, तो ए माइनस बी ए प्लस बी, सी कॉमन लिया तो ए माइनस बी आएगा, टेक द कॉमन एंड यू विल गेट योर आंसर। अगर आपको समझ में नहीं आया तो फिर से देखिए हर एक स्टेप के साथ, पहले स्टेप से लेकर आज तक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन आपने ऐसे गलती से छोड़ दिया ना तो बाद में पछता होता कि हमने ये करना चाहिए, वॉट एवर मे बी द क्वेश्चन। तो किसी भी क्वेश्चन को सिंपल नहीं समझना है। फिर से देखिए हमारे पास जो टर्म्स थे, देयर वाज ए क्यूब टू एंड ए, फिर बी क्यूब टू एंड बी, सी क्यूब टू एंड सी,
what was common? 2 was common. Dekho, A cube 1 A, B cube 1 B, C cube 1 C. और इसके बारे में आपको सोचना था. किसी भी एक रो से दूसरा रो माइनस करो, सिंपल तरीका है. सब्ट्रैक्ट एनी वन रो फ्रॉम द अनदर रो, किसी भी रो से सब्ट्रैक्ट. कभी कभी टेक्स्ट बुक में जो आंसर दिए है, कभी आप जब पढ़ते उसमें भी आंसर गलत हो सकता है. हमें जाना है हमारे प्रॉपर्टी से, याद रखो. एग्जाम में भी कुछ भी हो, हम हमारा प्रॉपर्टी छोड़ेंगे नहीं. सो ये टू वाई एच इन टू, हम सब सब्ट्रैक्ट करेंगे फर्स्ट रो माइनस थर्ड रो एंड सेकंड रो माइनस थर्ड रो. ये हो जाएगा ए क्यूब माइनस सी क्यूब, वन माइनस वन जीरो, और ये हो जाएगा ए माइनस सी. देख लो बुक में सी माइनस ए दिया है. अब बी क्यूब माइनस सी क्यूब, सेकंड माइनस थर्ड, वन माइनस वन जीरो, और बी माइनस सी. ओके, और ए सी क्यूब वन और सी अगेन अ टर्म. अब हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे. पहले कॉमन ले लेते, दूसरी तरह से बताते फिर से. एवरी यू हैव द सो मेनी स्टेप्स कैलकुलेशन करने के लिए, सेम डिटरमिनेंट. बहुत सारे डिटरमिनेंट सॉल्व किया, ऐसा नहीं एक ही डिटरमिनेंट डिफरेंट वे से कर सकते. अब हम क्या करेंगे, पहले रो से ए माइनस सी कॉमन बताएंगे. पहले आपको बताया था, आप बोले कैसे आए स्क्वायर. ए इससे जब ए माइनस सी कॉमन आता था, इसमें से क्या टर्म रहती है, और दूसरे रो से बी माइनस सी, ऐसा मल्टीप्लीकेशन. पहले रो में टर्म रहेगी ए स्क्वायर प्लस ए सी प्लस सी स्क्वायर. हाँ, ये क्वेश्चन आया था हमारे स्टूडेंट का. इधर रहेगा जीरो और इधर वन रहता है ना दादा, कुछ भी नहीं रहता. सो यार बी स्क्वायर प्लस बी सी प्लस सी स्क्वायर, ये जो है ना इसके फैक्टर्स होते हैं बी क्यूब माइनस सी क्यूब के. एक होता है बी माइनस सी, दूसरा ये होता है, वो तो कॉमन चला गया जीरो और ये वन बी माइनस, और ए सी क्यूब है वन है और सी है. अब कुछ सी वगैरह कोई किसी भी जगह से कॉमन नहीं आता, तो सवाल ही नहीं उसको कॉमन लेने का. कॉमन लेके कोई फायदा नहीं. अब सीधा साधा आप डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, सीधा साधा कुछ भी नहीं करना है. बट हम आपको और एक मेथड बताते हैं, और एक कैलकुलेशन हम करेंगे. चलो टू इन टू ए माइनस सी बी माइनस सी, R1 वन माइनस आर टू करो, सिंपल. तो R1 वन माइनस आर टू जब होगा तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ए सी स्क्वायर कैंसिल होगा, तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर एंड ए सी माइनस बी सी. समझ लो क्या हुआ, ए सी माइनस बी सी स्क्वायर, ए इसको माइनस ए से माइनस जीरो, जीरो माइनस जीरो जीरो, और वन माइनस वन जीरो, ये टर्म जीरो बन गई हमारी. जितने ज्यादा जीरो बनाओगे उतना कैलकुलेशन ईजी रहेगा, बट वो फास्ट होना चाहिए, नहीं तो जीरो बनाने के चक्कर में आप ज्यादा टाइम ले लोगे. सी क्यूब वन और सी. अब आप सॉल्व सॉल्यूशन निकालेंगे इसका अलोंग सेकंड कॉलम. सिंपल हम बता दे आप, अलोंग सेकंड कॉलम और एक बता देते. सेकंड कॉलम की क्या जरूरत है, पहले रो से ले लेंगे. तो सेकंड कॉलम पहले था, पहला रो अलॉन्ग फर्स्ट रो, सेम आना ना, वही तो करना है ना. अब हम पहले रो से ले लेंगे, ये दोनों जीरो है तो इसका काम खेल खत्म. तो इसका रो जाएगा, इसका कॉलम भी गया, तो ये भी गया, तो फिर रहेगा जीरो माइनस वन. इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा और वो